Welcome, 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 welcome to another vlog in मीठी's वर्ल्ड। आज एक नया वीडियो लेके आपके सामने हाजिर हो गई है आपका मीठी, क्योंकि बहुत दिन से मैं कुछ भी वीडियो नहीं दिया हूँ। 10 डेज हो गया शायद मैं कुछ वीडियो नहीं दे पा रही हूँ, क्योंकि बहुत ठंड पड़ रहे थे ना। आज एक नया वीडियो लेके, क्या वीडियो है? एक रिक्वेस्टेड वीडियो है, मगर मैं नहीं कर पाऊंगी, शायद हम ठीक से नहीं कर पाऊंगी क्योंकि मुझे नहीं आता है। फिर भी ट्राई करती हूँ आपके लिए, जो आप हमको रिक्वेस्ट किया है उन लोगों के लिए मैं ये वीडियो करूँगी। क्योंकि मैं ना कुछ दिन पहले एक वीडियो किए थे, वो हिचकी जैसा हो गया था, बापिंग नहीं था। और मुझे माने क्या बोलते हैं बंगाली में, ढेकुर नहीं आता है, नहीं उठता है ज़्यादा, तो मैं क्या करूं। बट आज रिक्वेस्ट किए हैं तो आज मैं ट्राई करूंगी। और बहुत ठंड है ना, फ्रिज में छोटा सा एक कोल्ड ड्रिंक्स है, उसको पी के ट्राई करती हूँ क्या होता है रिजल्ट, आप लोग देखिए। तो चलिए, ज़्यादा बकर मत करूँगी, ओके। क्या रिजल्ट मिलता है इसका तो करती हूँ। एक छोटा सा है, थम्स अप है, यही हम पियेंगे आज। पी के हम दिखाएंगे जे उठता है क्या, वॉकिंग कर पाती हूँ क्या नहीं, वही हम आज दिखाएंगे आपको। तो चलिए, ऐसे ही तो गला बैठे हुआ है और क्या होगा नहीं जानती हूँ, इसीलिए छोटा सा लिया हूँ, बड़ा नहीं लिया हूँ, क्योंकि सुबह का टाइम है, ज़्यादा पी लूँगी तो क्या होगा। तो चलिए लेट्स स्टार्ट। बापिंग होता है क्या नहीं, आप देखिए। बहुत चिल है। मुझे तो लगता नहीं होगा। वाह, ओ मागो, इससे ज्यादा नहीं होगा। क्या हो रहा है मेरे साथ? मागो हुआ है बहुत सारा। मागो जितना हुआ उतना ही काफी है, मुझसे नहीं होता है।
इतना ही ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं होगा, क्योंकि ज़्यादा ट्राई करूँगी तो तबीयत खराब हो जाएगा। तो यही ठीक है, इतना तक आप लोग साथ देना। और जैसा सपोर्ट कर रही है, बहुत अच्छा सपोर्ट मिल रहा है। हो गया, बहुत ठंड था ना। तो चलिए वीडियो यही तक एंड करती हूँ। आप लोग साथ देना प्लीज़, और ज़्यादा ज़्यादा शेयर करना मेरा वीडियो को। बहुत ठंड यार, हवा दे रही है इधर, ऊपर से चिल एकदम। कोल्ड ड्रिंक्स पी लिया हूँ सुबह सुबह, नहीं जानती हूँ क्या होगा। तो प्लीज़ सपोर्ट करना और ज़्यादा ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना प्लीज़। लाइक और शेयर और कमेंट ज़्यादा नहीं आ रहा है, प्लीज़ मेरे पास रहिए और ज़्यादा ज़्यादा सपोर्ट कीजिए। थैंक यू वेरी मच एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस चैनल। टेक केयर, बाय।